हाय दोस्तों, आज मैं ले जा रहा हूँ छुक छुक ट्रेन की गोवा में। पहले देखिए ये खराब होकर चलती नहीं है, और देखिए ये हमारी छुक छुक ट्रेन ऐसे चले छुक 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 पापा छुक छुक। ये देखिए चल गए ना पूरी साथ में। और हमारा डिब्बा है, यहाँ हम डिब्बा में बैठते हैं और गोवा जाते हैं। ये ऐसे नहीं। हाय दोस्तों, आज मैं ले जा रहा हूँ आपको गोवा के ट्रेन में सुसाने। पहले देखिए हमारी ट्रेन खराब हो चुकी है। फिर इसका व्हील्स भी देखिए, व्हील्स तो चालू नहीं होती, वैसे हाथ से चलती है। छुक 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 देखो पूरा चक्कर लग गए ना। और ये माना इसमें कोला भर के ले जाते हैं कैसे। छुक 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 छुक। तुम बोलो तुम बोलो तुम बोलो। ये देखिए हमारी। हेलो, हाय फ्रेंड। यहाँ पे बहुत सर्दी हो रही है। अब आपको ज्ञानेंद्र शर्मा कुछ बताएगा। प्लीज बताओ ज्ञानेंद्र शर्मा अपने बारे में कुछ। हाय दोस्तों, आज मैं ले जा रहा हूँ छुक छुक ट्रेन के पार्टी में गोवा। देखिए पहले इसकी लाइट खराब हो गई है, चली नहीं है। पहले देखिए इसमें यह देखिए ये सेल खत्म हो चुकी है। और ये देखो ये देखिए ये जोड़ता है ये। और ये देखा ये टूट गई। और हम इसमें ले जाते इंजन के अंदर, सारा इंजन है, छोरा पिंजर खाली इंजन। देखा पहले इंजन कैसे जुड़ता है। अरे हमारा जुड़ा हुआ है, ये है इंजन। तुम इसे दिखाओ। देखिए हमारा इंजन, ये मुझे देख रहा है पटाई के। अब ये देखिए मेरा डिब्बा चलता। डिब्बा के अंदर उल्टा करो और देखो ये देखिए हमारी इसके अंदर कुछ है, तो बच्चे ही बैठे हैं। और ये देखिए इसमें हम कोयला भर के ले जाए। अभी मैं इसे जोड़ के दिखाता हूँ। ये देखिए ओए मेरे को नहीं तो। अब तुम बोलो। तो देखो मैं इसे जोड़ के दिखाते हैं। ये देखो ये देखो। ये देखिए जुड़ गया हमारा, पूरा जुड़ा है। ये उल्टा चल रहा है। ये देखिए ये जुड़ा हमारा। एक हेली ट्रेन है, हेली ट्रेन। ये देखिए हेली ट्रेन, छुक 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 हेली ट्रेन, छुक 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 हेली ट्रेन। और ये देखिए हमारी गैली पैची।